about the seminar. How seminar is an important method and approach of teaching and learning, and how it is being conducted. So the purpose of lecture is to make you capable to conduct a seminar and understand the role of different persons involved in the process of organizing a seminar. What is the role to be played by the chairman, the portier, and others. So let us start the lecture with the concept. Seminar is a group centered, a group controlled approach of teaching and learning, and in the process we shall discuss how it provides different learning experiences. It is considered as a very important instructional approach in order to attain certain specified goals, and it provides opportunity to make the student's attitude, aptitude, norms, values favorable. There are other similar methods like seminar, which is being considered as group-centered approach of teaching. There are two distinct concepts we usually use interchangeably: seminar and symposium. You will come to know how they are different to each other. What are the elements of seminar? When you are conducting a session, what are the important elements? Why we conduct seminar? What is the purpose of conducting a seminar? What are the different phases when we organize a seminar? And if you are organizing a seminar, you have to go through certain sessions. It may be two, it may be more than two, depending on the length of the seminar. So we have to learn how to arrange the session during the seminar. And if you are conducting a seminar, certain roles are to be played, especially by the chairperson, so that the seminar should attain its objectives. Seminar is not being done in isolation. That is not the last day if you conduct a seminar. That provides basis to learn something more. And so, after conducting the seminar, there is the need of follow-up session. Whatsoever feedback we have received during the seminar, we will try to learn or incorporate through follow-up sessions. Seminar is not being organized in isolation. It cannot be organized. Rather, it should not be organized by few individuals. There is a concept of committees. As we have just pronounced, seminar is a method and approach that is group-centered. So it also makes us capable to organize the activities in a group. It provides opportunity to conduct the seminar. And in the process of organizing the seminar, we learn, and which is the strength of
a group-centered methods of teaching. We will start the lecture with this group-centered methods of teaching. And these are the important sessions which are organized during the seminars. So this is all about the boundary of the lecture, periphery of the lecture, and you can also say the scope of the lecture. So the scope of the lecture starts with the concept that is group controlled approach. As you can see, different methods and approaches have been classified in two categories. And so if we classify, we can say the methods and approaches are of two types. And altogether it is of four types: teacher controlled and learner controlled. There are methods and approaches in which teachers are more active in comparison to learner, and those methods are being called as the teacher control. If the learners are more active in comparison to teacher in the implication of any particular approach or method, it is being considered as learner-centered or learner-controlled methods. Again, we have individual control and group control. If you are learning individually, as for example, we have gone through program learning, program instruction, computer assisted instruction, Kehler plan, and there are so many individual centered or individual controlled methods and approaches of teaching. And there is another category that is group control. And you must understand that group controlled methods is governed by, is organized by so many individuals. That is why it is group controlled. The methods are not focused to the individual as it is in computer assisted instruction, program learning, or any open system of learning. Rather, it is group control. So group together learn in the system through the approach and method of teaching, that is called group control. Individual learning is better in acquiring knowledge, developing in understanding and inculcating a skill, whereas group control learning experiences take care of the development of effective attributes besides higher cognitive abilities. We have already gone through the three domains of educational objectives: cognitive, affective, and psychic. And we have also criticized our education system that it is largely focused to cognitive domain. So we are not taking care of the feelings, sentiments, emotions, working together, cooperation. And again, we remember the concept of Gandhi education, where he pronounces 3H, education for 3H. So the heart aspect, head, heart, and hand. So we usually ignore the heart aspect if we are learning individually. So if we have to inculcate certain values, we have to inculcate the value of cooperation, feelings, and other related values, which is very much essential for the development of a community, society, and the nation, and at large the mankind, we need to develop these effective attributes. As you can see, the limitation of individual learning, it is largely centered to
the cognitive aspect only. Whereas the group controlled approach of teaching, besides cognitive domain, also take care of the effective aspect of one's personality. हम लोग जब साथ साथ काम करते हैं तो साथ साथ काम करने में क्या होता है, कोऑपरेशन की भावना डेवलप होती है, एक दूसरे की फीलिंग्स को शेयर करते हैं। और मानव समुदाय का निर्माण, जैसे कहा अरिस्टोटल ने कि मैंने जो सोशल एनिमल को सोसाइटी जैसा माहौल यदि प्राप्त करना कराना है तो निश्चित रूप से ग्रुप सेंटर्ड मेथड्स की जरूरत है। और ग्रुप सेंटर्ड मेथड्स में बहुत सारे मेथड्स हैं और उसमें से एक मेथड कौन है हमारा, यू कैन अगेन सी ग्रुप कंट्रोल अप्रोचेस प्रोवाइड अपॉर्चुनिटी फॉर द लर्नर्स सेल्फ डेवलपमेंट एंड एक्टिव पार्टिसिपेशन इन द टीचिंग लर्निंग प्रोसेस। यू पार्टिसिपेट, you cooperate, even you fight, so this is not right, this is the right approach, and you fight and learn not to fight. You cooperate to against, all these are essential for the development of one's personality. Group controlled learning experiences are increasingly used in higher education institutions to develop effective attributes besides cognitive abilities. So you understand the purpose of education is not limited, rather it is extended to cognitive, affective and psychomotor. So besides cognitive domain, the group controlled methods take care of the effective aspect too. Seminar is a group controlled instructional approach. It is employed in a college classroom comprising members having common academic goals, similar academic backgrounds and more or less same similar age. If the seminar is being used as a group controlled instructional approach in the classroom situation, these are the characteristics of this. The purpose, academic goals are same of the group, of the members of the group. They are having similar academic background and same time they are of same age. जैसे आप तुम लोग भी organize करते हो तो क्या है, मोर और लेस दो चार साल का अंतर है, लेकिन सेमिनार प्रोवाइड्स बेटर अपॉर्चुनिटी ऑफ लर्निंग एज जनरली देयर इज ए कंसिडरेबल वेरिएशन इन द सोशियो कल्चरल बैकग्राउंड एंड साइकोलॉजिकल एटीट्यूड्स ऑफ द लर्नर्स लाइक एप्टीट्यूड इंटरेस्ट नॉर्म्स वैल्यूज एक्सेट्रा। सो कल्चरल बैकग्राउंड, इफ वी टॉक ऑफ द कंसेप्ट दैट इज इंक्लूसिव क्लास, socio-cultural background, as well as they are different in terms of their attitude, interest, norms and values. And these differences provide opportunity to the individual learners to learn from others. Among the individuals of the group, इससे क्या होता है कि learning तो facilitate होती ही है, उनका effective domain में भी development होता है। तुम्हारा attitude different है, दूसरे के attitude से तुम परिचित होते हो,
दूसरे के एप्टीट्यूड को जानते हैं, दूसरे के फीलिंग्स को समझते हैं, दूसरे के इंटरेस्ट को समझते हैं, और संभव है कि ये तुम्हारे लिए एक ऐसा द्वार खुलता है, तुम्हारे पास पोटेंशियल है लेकिन उस तरह तुम सोच नहीं पा रहे हो, तो ये भी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है। मतलब वो जो कहावत है कि कई दिमाग एक दिमाग से हमेशा अच्छा होता है, वैसे ही एक व्यक्ति की तुलना में कई व्यक्ति यदि मिलकर कोई काम करते हैं तो उसमें बहुत सारी चीजें, एक तो उसका लिमिटेशंस लिमिट हो जाता है और जो उसका स्ट्रेंथ है वो ज्यादा चैनलाइज। सो दिस इज द स्ट्रेंथ ऑफ सेमिनार इज ग्रुप कंट्रोल मेथड्स ऑफ और अपने अप्रोच ऑफ ये यू कैन सी सेमिनार इज मेथड एंड अप्रोच इज बीइंग यूज्ड आउटसाइड द क्लासरूम सिचुएशंस टू प्रोवाइड वेरियस लर्निंग एक्सपीरियंसेस एंड अपॉर्चुनिटी टू इंटरैक्ट टू फाइंड सॉल्यूशंस टू डिफरेंट प्रेजेंटेशन ऑफ द एक्सपीरियंस and explored individuals. Seminar is not limited to the periphery of classroom transaction. It can be organized for a larger group. It can be organized at national level. It can be organized at state level, even at university level. And so, if your seminars are being organized in such a way, you get opportunity to learn from experienced persons of the field. Besides seminar, there are some other groups controlled approach of teaching, and what are those? You can see discussion session, buzz session, tutorial session, debate discussion, symposium, panel discussion, brainstorming, simulation through role playing, etc. Seminar is not only the group controlled approach of teaching. There are some others which have been listed here. You can peep into this slide. If you don't understand, we can organize a separate lecture on group-centered approach of teaching, or you can put some question in order to know what is panel discussion, what is buzz session, what is brainstorming, if you are not understand. So the purpose of the lecture is not to discuss all these individual group controlled approach of teaching, rather the lecture is focused towards the discussion related to seminar as a group controlled approach of teaching. There are two distinct seminar and symposium are used interchangeably, but they differ in the sense that seminar is organized when a topic requires in-depth study, whereas symposium is suitable for the topics or themes having various dimensions. If you have to know more and more about less and less, this is called as greater specialization. Then you can organize seminar to know less and less, to know more and more about less and less. You can also say greater specialization. मतलब ये ही थीम पे बहुत ज्यादा चीजों को जानना है, in-depth study. And symposium is of multidisciplinary nature, multidisciplinary nature. ये
ये आमतौर पे हम लोग यही समझते हैं कि सेमिनार और सिंपोजियम दोनों से होता है। कैसे उसके ऑर्गेनाइजेशन पे भी हम लोग बात करेंगे ताकि तुमको ये पता चल सके कि बाकी तुम सेमिनार ऑर्गेनाइज कर रहे हो या सिंपोजियम ऑर्गेनाइज कर रहे हो, और यदि सेमिनार ऑर्गेनाइज कर रहे हो तो क्या ध्यान रखना है और सिंपोजियम में क्या ध्यान। इन सेमिनार प्रेजेंटेशन ए थीम पेपर इज प्रेजेंटेड एंड देन डिस्कशन इज डन। इन सिंपोजियम सेलेक्टेड स्टूडेंट्स फॉर्म्स टीम्स फॉर द प्रेजेंटेशन एंड ईच टीम प्रेजेंट्स द डिफरेंट डायमेंशंस ऑफ द सेम थीम वन बाय वन इन ए प्री प्लान सीक्वेंस एंड देन इट इज बीइंग थ्रोन ओपन टू द फ्लोर और हाउस फॉर डिस्कशन। सेमिनार में क्या होता है कि एक व्यक्ति थीम को प्रेजेंट करता है, थीम के प्रेजेंटेशन के बाद डिस्कशन शुरू हो जाता है। सिंपोजियम में क्या है कि जो डिफरेंट डायमेंशंस है किसी थीम के उनको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, उस पर अपना प्रिपरेशन ग्रुप अलग अलग करता है और उसको प्रेजेंट करता है। सेमिनार लीड्स टू द ग्रेटर स्पेशलाइजेशन as I have just told, whereas symposium presents the multi-dimensional approach. So the main difference between seminar and symposium is, one is for to know more and more in-depth study you can say, whereas the symposium is of multi-dimensional nature. सेमिनार जब ऑर्गेनाइज होता है तो उसमें कौन कौन लोग पार्टिसिपेट करते हैं? यू टू हैव टू ऑर्गेनाइज द सेमिनार, यू मस्ट चूज चेयरपर्सन ऑफ चेयरपर्सन। द रोल ऑफ चेयर ऑफ ए चेयरपर्सन इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड ही और सी मस्ट बी एन एक्सपर्ट इन द फील्ड कंसर्न। ही मस्ट नो द टॉपिक एंड द रिलेटेड टॉपिक इन ए वेरी वेल मैनर। A speaker, every individual as you speak in your Saturday seminars, participants जो participate कर रहे हैं, बहुत सारे लोग नहीं बोलते हैं वो participate करते हैं, वो question भी पूछते हैं क्योंकि वो learners होते हैं। Seminar का purpose होता है learn करना, तो वो participate करते हैं, सुनते हैं, प्रश्न उठाते हैं और बाद में प्रश्न पूछते हैं session में। Reporter वो होता है जो report करता है। यदि कोई नेशनल सेमिनार होगा, कोई इंटरनेशनल सेमिनार होगा, तो उसमें हर टेक्निकल सेशन के रिपोर्टियर होते हैं और इसके साथ साथ एक चीफ रिपोर्टियर होता है जो पूरे सेमिनार की रिपोर्टिंग करता और उसका जिस्ट क्या था उन सारी चीजों का वो रिकॉर्ड रखता है। और यदि सिमिलर वर्क करते हैं लोग ऑब्जर्वर रख के भी या फिर रिकॉर्डर रख के रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो ये लोग सेमिनार के मुख्य हिस्से होते हैं, दैट इज व्हाई दे हैव बीन कॉल्ड एज एलिमेंट्स ऑफ ए सेमिनार सेशन। एंड अगेन टास्क अंडरटेकन इन ए सेमिनार सेशन, क्यों सेमिनार क्यों ऑर्गेनाइज होता है और उसमें होता क्या क्या। पेपर प्रेजेंटेशन, of course the paper will be of theme based, theme पे paper present किया, फिर उसमें discussion हुआ। और what is the purpose of organizing a seminar? To solve certain problems. It may be in a suggestive nature, certain suggestions will come after the completion of the seminar, and if there are more than 1, 2 or 3 problems solving, rather you can say there are more than one solution of a particular problem or given problems, then again discussion goes on and negotiation is being done whether this is more important or that is more important. So further discussion goes on and the last one is decision. मतलब what is
the main points of the seminar is decision making. So decision making along with other related aspects are the tasks for which the seminar is being conducted. Seminar session is being conducted. And again, phases of organization of a seminar. If you have to organize the seminar, phases of organizing the organization of a seminar. If we organize a seminar, so we have to take care of certain aspect. So we have to arrange the interaction session, conduct the interaction session and follow up. पहले हमको ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, व्यवस्था करनी पड़ेगी, सेमिनार कैसे होगा, सेमिनार में कौन कौन लोग पार्टिसिपेट करेंगे, चेयरपर्सन कौन होगा, व्यवस्था कैसे होगी, अरेंजिंग द इंटरेक्शन, टॉपिक इज डिसाइडेड, एक्ट्स आर डिसाइडेड, पर्सन आर डिसाइडेड, ये अरेंज हो गए, इसी को अरेंजमेंट करते हैं, कंडक्टिंग द इंटरेक्शन. ऐसा नहीं है कि इंटरेक्शन सिस्टम वैसे ही कंडक्ट होता है, उसके लिए भी व्यवस्था करनी पड़ेगी. कैसे, जब हम लोग देखेंगे कि कितने सेशन सेमिनार में हमको, यदि हम कोई नेशनल लेवल स्टेट लेवल का सेमिनार करते हैं या इवन यूनिवर्सिटी लेवल का कोई सेमिनार ऑर्गेनाइज करते हैं तो हमको कितनी सारी व्यवस्था करनी पड़ती है, कितने सारे काम करना पड़ेगा, उसके बारे में भी हम लोग आगे. सो कंडक्टिंग द इंटरेक्शन, आदमी इंटरेक्ट करे. एक जैसा पेपर है, पेपर की संख्या कम है, यदि 100 पेपर आ गया तो क्या करेंगे, उसको फिर क्लब करना पड़ेगा, ग्रुप करना पड़ेगा, उसका इफेक्ट हर टेक्निकल सेशन के लिए चेयरपर्सन को चूज करना पड़ेगा. तो ये व्यवस्था करनी होगी ताकि इंटरेक्शन सेशन जो है वो सुचारू रूप से चल सके. और फिर अभी हमने बताया कि द फॉलो अप ऑफ द इंटरेक्शन सेशन, जब सेमिनार हम लोग कंडक्ट करा लिए तो सेमिनार कंडक्ट कराने का एक उद्देश्य होगा और उस उद्देश्य की पूर्ति उसी समय नहीं हो जाएगी जब सेमिनार फॉलो अप बात का स्टेप्स, उससे निकल के कुछ समस्याएं आएंगी, उससे निकल के कुछ और एक्टिविटीज ऑर्गेनाइज करने की जरूरत आएगी. उन सारे को ध्यान में रख के सेमिनार की सेशन की समाप्ति के बाद हमको फॉलो अप सेशन को भी ऑर्गेनाइज करना, क्योंकि बहुत सारे और विचार कंट्रोवर्शियल जो है उसका सॉल्यूशन यदि वहां नहीं हो पाया है तो वो आगे बढ़ सकते. सो देर आर थ्री फेजेज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द सेमिनार, अरेंजिंग द इंटरेक्शन सेशन, कंडक्टिंग एंड देन फॉलो अप सेशन. अरेंजिंग द सेशन मैं क्या कर रहा हूं, थीम को आइडेंटिफाई, और थीम को याद सेलेक्ट करने में इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स और सब्जेक्ट मैटर दोनों डिसाइड करते. तुम जो सेमिनार करा रहे हो उसका टॉपिक वही क्यों रखा गया, एजुकेशन के लोग जो टॉपिक सेलेक्ट कर रहे हैं वो एजुकेशन के नेचर का ही क्यों होता है, या फिर तुम्हारे कंटेंट से रिलेटेड क्यों होता है, या फिर तुम्हारे कंटेंट से रिलेटेड क्यों होना चाहिए, बिकॉज इट्स ए मेथड ऑफ टीचिंग एंड इफ इट्स ए मेथड ऑफ टीचिंग इट मस्ट फुलफिल द इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स बिहाइंड द कोर्स. जिस कोर्स के लिए इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स तुमने आइडेंटिफाई किया है उसके फुलफिलमेंट. अब जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन, राइट टू एजुकेशन में राइट टू एजुकेशन वाला जो हिस्सा है वो तुम्हारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट. एक तो तुम्हारे सिलेबस का हिस्सा है और उसके बहुत सारे प्रोविजंस को नहीं जानते. इंक्लूसिव स्कूल एजुकेशन, ये सब एजुकेशन के सेमिनार के थीम्स होते हैं और ये सब तुम्हारे कंटेंट से रिलेटेड तुम्हारे इंस्ट्रक्शन का हिस्सा. तो उन सब को ध्यान में रख के क्या करते हैं हम लोग, आइडेंटिफाई
motivating. Motivation is a must. You cannot conduct a seminar for the sake of conducting a seminar. There must be a vision, a motto. Utsaah hona chahiye, ullas hona chahiye. Aur wo bina motivation kya hai? Darna nahi. Sab aadmi ko taiyar karna hai, present karna hai. क्योंकि गलत सही का भाव जैसे ही स्टूडेंट को आप ज्यादा दिलाना शुरू करोगे तो क्या होगा? Rather you have to encourage the learners. सब लोग बनाते, सब लोग करो. अदरवाइज लर्नर्स विल स्टार्ट टू एस्केप टू टेक पार्टिसिपेट इन द प्रोसेस ऑफ कंडक्टिंग ए सेमिनार और प्रेजेंटिंग ए पेपर. नोटिफिकेशन पहले ही अनाउंस होगी. जैसे अभी तुमको फरवरी में जिसको सेमिनार करना है, नेशनल सेमिनार जो लोग करते हैं वो नोटिफाई कर, सब जगह सर्कुलेट हो जाता है. तो नोटिफिकेशन साइकोलॉजिकल रेडीनेस के लिए जरूरी है. तुम भी सेमिनार करो और पता चला आज ही सेमिनार कर रहे हैं, आज ही पता चला और आज पता चल गया और 15 दिन बाद सेमिनार है तो तैयारी करके जाना होगा. तो नोटिफिकेशन circulating rights up. Advanced circulation of papers helps to ensure that enough time is provided for a study and preparation. ऐसा भी हो सकता है कि सारे लोगों के papers या abstract paper हो तो और अच्छा, को collect करके और सारे लोगों को distribute कर. मतलब आप seminar के दिन न seminar में अपने paper को पढ़ के आओ बल्कि दूसरे लोगों के paper से भी गुजर के आओ. प्रिपरेशन फॉर द इंटरेक्शन कैसे? अभी हमने कहा ना कि सब सबका पेपर आ गया या पेपर नहीं भी आया तो सबका एब्स्ट्रैक्ट आ गया. हमको पता है कि कितने लोग प्रेजेंट करने वाले. अब कितने लोग प्रेजेंट करने वाले हैं, हमारे पास समय कितना है? 100 आदमी प्रेजेंट करेंगे और 1 घंटा ही समय, तब तो फिर मुश्किल. तब क्या करना पड़ेगा? हमको टेक्निकल सेशन की संख्या बढ़ानी. एक आदमी को यदि 1 घंटा में हम 5 मिनट देते हैं तो फिर इतने हैं तो हमको इतने ग्रुप बनाने की जरूरत है. अब इतने ग्रुप का इंतजाम करना पड़ेगा. संभव है कि इतना उपाय संभव नहीं हो तो फिर और निगोशिएट करना पड़ेगा. 20 कमरा ही नहीं, 20 चेयरपर्सन नहीं, रिपोर्ट करने वाला नहीं मिल रहा है. हालांकि ये बहुत नेशनल सेमिनार की बात है, यहां भी मान लो अब एक ही साथ 2-2 मिनट यदि सब प्रेजेंट करे तब द सेमिनार इज बीइंग ऑर्गेनाइज्ड फॉर द सेक ऑफ ऑर्गेनाइजिंग सेमिनार. सबको कहने का समय चाहिए ना. सब कहेगा 2 मिनट कह दीजिए. कई बार ऐसा होता है कि नेशनल सेमिनार में भी समय की कमी हो जाती, क्योंकि हम लोग इनोग्रेशन जो सेशन होता है उसको हम लोग आगे देखेंगे, उसमें भी आईपीएस के आने और जाने में इतना समय खर्च कर देते हैं कि फिर बाद में समय नहीं बचता. खास के फर्स्ट डे के सेमिनार में अक्सर होता है. तो फिर प्लानिंग दी बिफोर द एक्चुअल कंडक्ट ऑफ द सेशन, इट वुड बी डिजायरेबल टू नो व्हिच कैटेगरीज द इंटरेक्शन बिलोंग टू, डिस्कशन प्रॉब्लम्स ऑफ द नेगोशिएशन और डिसीजन. शुरू में हमने अभी देखा था व्हाई डू वी ऑर्गेनाइज, ऐसे 2-3 स्लाइड पहले हम लोगों ने देखा था कि ये सारे शब्द वहां थे कि हम लोग डिस्कशन के लिए या फिर प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए या निगोशिएशन के लिए या हो सकता है एक सेमिनार में सारे पर्पस. लेकिन हमको ये पता रहना चाहिए कि हम सेमिनार को कंडक्ट क्यों कर रहे हैं, व्हाट इज द पर्पस. और वो जो पर्पस होगा वो हमको हेल्प करेगा इन ऑर्डर टू डिसाइड आवर स्ट्रेटजी ऑफ प्लान. हमको कैसे करना है ये भी जरूरी. इसी बात की थी. पहला फेज क्या था? प्रिपरेशन का फेज था जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया. अब यहां है कंडक्ट, द एक्चुअल कंडक्शन ऑफ दिस इनिशिएटर. दिस इज टॉपिक, दिस इज थीम. अभी हमने कहा कि एक जब सेमिनार हम लोग करते हैं तो थीम प्रेजेंटेशन क्या करना है, कैसे करना है, कितना समय देना है,
ये जितने भी एक्ट हैं ये सब एक्ट मुख्य रूप से चेयरमैन को ही करना पड़ता है बिकॉज ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द कंडक्शन ऑफ द सेशन, इज द चेयरमैन. सो ऑल दीज एक्ट्स इज बीइंग गवर्न्ड बाय दिस चेयरपर्सन. इनिशिएटर टू डू अवे स्टार्टिंग ट्रबल्स, हु विल स्टार्ट, हु विल प्रेजेंट द केस. ये हो सकता है प्लानिंग में हम लोगों ने डिसाइड कर, फिर भी भय है, हेजिटेशन है, पहला नाम आ गया है लेकिन आना नहीं चाह रहा, ये सब है स्टार्टिंग ट्रबल. सोच रहा है हम कैसे फंस गए, वो पीछे से बुलाया, पीछे वाला सो रहा, उसको जगाना पड़ा, उसको मोटिवेट करना पड़ा. मोटिवेट ये बॉय पैसिव पार्टिसिपेशन, पैसिव पार्टिसिपेशन का मतलब है कि जिसमें कोई इंटरेक्शन नहीं, तो उसको भी उसका भी ट्रबल शूटर कौन होगा, फैसिलिटेटर. एडॉप्ट वेरियस वेज टू इंप्रूव डिस्कशन. पार्टिसिपेंट्स आर नॉट रेडी टू पुट क्वेश्चंस, दे आर हेजिटेंट. Even the chairperson can ask few questions in order to facilitate. The purpose of seminar is to teach. So if certain aspects are not being covered, are not being discussed, then the chairperson takes care of. Elaborated. ये क्या कहा? ये लोगों को समझ में नहीं आया, लेकिन चेयरपर्सन एक्सपीरियंस था, उस बात को और बढ़ा चढ़ा के बता कि इनके कहने का ये मतलब था, ये पॉइंट का ये मतलब हुआ. या तो नया प्रैक्टिशनर है सारी बातें नहीं कह पाया हो, या समझने वाले सारी बात नहीं समझ पाया हो, तो ये रोल भी चेयरपर्सन को प्ले करना पड़ेगा कि इनके पेपर का जो मुख्य बिंदु था, जो एस्पेक्ट था, उसमें इन्होंने क्या क्या बिंदु, क्या क्या बातें उठाई हैं, कौन कौन से बिंदु उठाए. मॉडरेटर टाइम का पहले ही बताए कि टाइम कम है तो कह सकता है कि आप इतना ही समय लीजिए, और दूसरा संभव है कि कुछ लोग ज्यादा अच्छा कहने वाले हैं, तो ऐसा नहीं है कि चेयरपर्सन करेगा कि सबको उतना ही टाइम देगा. अच्छे कहने वाले को संभव है कि थोड़ा दो मिनट एडिशनल मिलेगा जो अलॉटेड टाइम है उससे, मतलब मॉडरेट घटाना बढ़ाना, और फिर जनरल क्लाइमेट ऑफ द इंटरेक्शन, इंटरेक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसमें भी मॉडरेट है. क्वेश्चन पूछने की अपॉर्चुनिटी देना, उसके लिए परसुएट करना, सारे पेपर्स विद इन दी गिवन पीरियड ऑफ टाइम खत्म हो जाए इसके लिए प्रयास करना, ये सब मॉडरेशन है. कंट्रोलर कीपिंग द डिस्कशन ऑर्डरली सिस्टमेटिक एंड पर्पसफुल, मतलब ये नहीं कि रीडायरेक्ट हो जाए, रिवर्ट हो जाए. एक छोटा इशू सेमिनार का कोई निकला और लोग उसी पर डिस्कशन कर ले, या फिर कोई ढंग से पेपर नहीं पढ़ रहा है तो उसका लोगों ने मजाक बनाना शुरू कर, ये सब को भी कंट्रोल करना पड़ता है. सेशन शुड रन स्मूथली, दैट हैज टू बी कंट्रोल्ड बाय द चेयरपर्सन ऑफ द सेशन. क्लोजिंग एंड इंटरेक्शन विद सेशन, विद कंडक्टिंग रिमार्क्स टू द हाईलाइट द कंटेंट कवर्ड और टू सम. ऐसा भी हो सकता है कि हर इंडिविजुअल के कंप्लीशन पे चेयरपर्सन रिमार्क्स देता हूं, लेकिन ज्यादा अच्छा यह होगा कि एट द एंड ऑफ द सेशन एवरीबॉडी हैज कंप्लीटेड देयर पेपर, प्रोजेक्टेड देयर पेपर एंड देयर आर 10 मेंबर्स इन. सो बाय नेमिंग इफ पॉसिबल द चेयरपर्सन विल क्लोज द सेशन, and if by naming it is not possible,
the chairperson will close the seminar by saying the important aspects that we have touched, that have been discussed during the seminar. तो उसकी चर्चा है, कितने बिंदुओं पे बात हुई, इस सेशन में उभर के मुख्य बातें क्या क्या है। जैसे मान लो हम लोग एक सेमिनार कंडक्ट कराते हैं, फोर इयर्स इंटीग्रेटेड बीएड प्रोग्राम, अब इसमें बहुत सारे लोग अपने व्यू देंगे, तो बातें मुख्य रूप से निकल के क्या है। कुछ लोगों ने इसको अच्छा माना तो क्यों माना, कुछ लोगों ने कहा कि नहीं ये अच्छी शुरुआत नहीं होगी, तो उसके भी रीजन्स, उन सारी चीजों को कंक्लूड यदि करके बताता है कि इस सेशन में इतनी तरह की चीजें आई निकल के, उसी को क्लोजिंग देखने के लीडरलेस ग्रुप। लीडरलेस ग्रुप का मतलब क्या हुआ, जो छोटा ग्रुप है उसमें चेयरपर्सन नहीं। कभी कभी देखते हो छोटे मोटे कवि सम्मेलन में दो तीन आदमी दो आया तो गया हो गया तो वो भी चेयर हो जाते हैं। जैसे यहां ही मान लो कि पांच आदमी है, बहुत छोटा ग्रुप है, पांच ही आदमी को प्रेजेंट करना है, तो लीडर का कंसेप्ट नहीं हो सकता, उसी को लीडरलेस ग्रुप की बात करता है। लीडरलेस ग्रुप का मतलब है कि एक ही आदमी पूरे सेशन को ऑर्गेनाइज नहीं करा रहा है, लीडर के खिलाफ, ऐसी भी हम लोग कल्पना कर सकते हैं। लेकिन ऐसा जनरली तब होता है जब ग्रुप का साइज बहुत छोटा, स्मॉल ग्रुप कैन चूज ए कन्वेनर इंस्टीड ऑफ ए चेयरपर्सन। सो द रोल ऑफ ए कन्वेनर इज नॉट सो कॉम्प्रिहेंसिव एज ऑफ चेयरपर्सन। तो कन्वे कर दिया अपना, कन्वेनर बना दिया, तू भी बताओ। मतलब कन्वेनर का मतलब है कि जस्ट ही विल अरेंज स्मूथ फंक्शनिंग और स्मूथ कंडक्शन ऑफ दिस। इतनी सारी भूमिकाओं के संपादन कंटेनर का संभव है रोल नहीं। फॉलो अप सेशन, अभी हमने बताया कि जो बातें उभर के आई वो वहीं खत्म नहीं होगा, इसके लिए फॉलो अप सेशन की जरूरत है, और खास के तब जब जो सेमिनार है वो क्लासरूम ट्रांजेक्शन हो, इफ इट इज बीइंग ऑर्गेनाइज्ड फॉर ए क्लासरूम सिचुएशन, तो उसमें फॉलो अप की जरूरत। इंटरेक्शन सेशन नॉट टू बी ट्रीटेड इन आइसोलेशन फ्रॉम अदर इंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज। ऐसा नहीं कि बात सेमिनार में हुई खत्म हो गई, आइसोलेशन में था खत्म, इट हैज टू प्रोसीड। फॉलो अप ऑफ सेमिनार सेशन में इंक्लूड ऑर्गेनाइजिंग लेक्चर डिस्कशन सेशन, मतलब बेस्ड ऑन सर्टेन इश्यूज विच existed due to discussion during the seminar, organizing lecture discussion session, organizing interaction session in continuity, इसके बाद भी interaction incomplete रह गया या और कोई और issue है उस पर बात करनी है, organizing real contrived demonstration, यदि कोई और चीजों को दिखाना चाहे, कुछ और collect करके ला के दिखाना चाहे, arranging field visits, कुछ ऐसा तथ्य उभर के आया जिसको बाद में देखने की जरूरत है, जानने की जरूरत है, तो सेमिनार के बेसिस पे फील्ड ट्रिप्स को भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। प्रोवाइडिंग रेफरेंस मटेरियल्स, अभी आपने इस पे तैयारी की है, आपका मटेरियल कुछ शॉर्ट था, अमुक लोगों ने अमुक तरह की बातें की हैं, तो ये कहां से आपने कलेक्ट किया वो आपको पता चल जाएगा प्रोवाइडिंग रेफरेंस। ये चीज को पुनः आप देखिए, उससे आपको बहुत सारे नए तथ्य को आप कलेक्ट कर सकते हैं। एंड इनकरेजिंग लाइब्रेरी रिव्यूज, इसी नेचर की चीज है, रेफरेंस मटेरियल्स बता दिया तो कहां जाके सर्च करेंगे, रेफरेंस मटेरियल बता दिए किसी को लाइब्रेरी। फॉलो अप इज ऑल्सो टू नो पार्टिसिपेंट्स ओपिनियन रिएक्शन एक्सेट्रा, मतलब रिएक्शन भी जान सकते हैं, चेयरपर्सन के रिएक्शन में भी लोग कॉमेंट कर सकते हैं, उनको उनकी इफिशियंसी के बारे में लोग कह सकते हैं, उनके इफेक्टिवनेस के बारे में लोग डिस्कस कर सकते हैं कि वेदर द चेयरपर्सन हैज डन जस्टिस विद हिज और जॉब और नॉट। इट कैन प्रोवाइड इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग लाइक्स डिसलाइक्स सेटिस्फैक्शन फ्रस्ट्रेशन एक्सेट्रा एंड ऑन इफेक्टिवनेस ऑफ चेयरपर्सन एट स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस।
मतलब चेयरपर्सन पे भी बाद में फॉलोअप के क्रम में लोग डिस्कस कर सकते हैं, उन्होंने अमुक आदमी को अमुक तरह की चीजों को ही नहीं, अमुक आस्पेक्ट को ज्यादा कवर किया, अमुक चीजों को उन्होंने छोड़ दिया, तो ये फिर डिस्कशन का भी मौका फॉलोअप में आपको मिलता है। कमिटीज को ऑर्गेनाइजेशन, सपोज पटना ट्रेनिंग कॉलेज एक सेमिनार ऑर्गेनाइज करता है तो तुम लोगों को कमिटी बनानी। इससे अभी हमने कुछ देर पहले कहा था कि सेमिनार ऑर्गेनाइजेशन इंडिविजुअल का काम नहीं है, ये ग्रुप का काम है, और ग्रुप में भी बहुत सारे सब ग्रुप बनाए गए, ऑर्गेनाइजिंग कमिटी, फिनांस कमिटी, कलेक्ट मनी, विच ए वाइटल टास्क, हाउ फिनांस कमिटी, हाउ द मनी विल बी कलेक्टेड एंड हाउ इट विल बी मैनेज प्रॉपर्ली, कितना खर्च ऐसे होगा। एकेडमिक प्रोग्राम एंड प्रोसीडिंग कमिटी, सेमिनार प्रेजेंटेशन होगा तो कैसे होगा, जगह कौन होगी, चेयरपर्सन कौन होगा, पेपर किसके पढ़े जाएंगे, उनका क्रम क्या होगा, ये सब वेल बिफोर द एक्चुअल स्टार्ट ऑफ द सेमिनार किया जाता है। फिर तुम्हारा एडवाइजरी कमिटी, कुछ एक्सपर्ट्स लोग जो होते हैं उस फील्ड के, उसके टच में लोग रहते हैं ताकि उनसे कुछ सजेशन ले सके, उस फील्ड के जो स्कॉलर्स हैं। और सोवीनियर कमिटी, वो जो सोवीनियर एब्स्ट्रैक्ट वगैरह जो छपता है उसकी एक किताब निकलती है उसको सोवीनियर बोलते हैं, कहीं भी जब सेमिनार होगा उसका एक एब्स्ट्रैक्ट, उसमें सारे लोग कहा ना कि सब लोग अपना पेपर या फिर एब्स्ट्रैक्ट मुख्य रूप से, तो सोवीनियर में सारे लोगों का एब्स्ट्रैक्ट और कभी कभी कुछ इंपॉर्टेंट लोगों के कंप्लीट पेपर्स भी उसमें छपे होते हैं जो जैसे ही सेमिनार स्टार्ट होगा वो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। रिसेप्शन एंड रजिस्ट्रेशन कमिटी, कुछ फीस निर्धारित है, कुछ कागज पत्र बांटना है, पेन देना है, बैग देना है, ये डिपेंड करता है कि तुम्हारा सेमिनार का नेचर कैसा है। रिसेप्शन एंड रजिस्ट्रेशन कमिटी, प्रेस एंड पब्लिसिटी, जो भी सेमिनार होते हैं देखो रोज अखबार में कुछ ना कुछ आ जाता है, जैसे तुम लोगों का अभी इलेक्शन हो रहा था तो उसका भी रोज रिपोर्टिंग, उसी तरह से सेमिनार जब किसी शहर में होने वाला है, इंटरनेशनल सेमिनार है, नेशनल सेमिनार है, उसकी पब्लिसिटी भी लोग कर सकते ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग उसमें पार्टिसिपेट कर सकें। एंड बिसाइड्स दीज मेंशन कमिटीज, एज पर द नीड ऑफ द कंडक्शन ऑफ द सेमिनार, सर्टेन मूल और अदर्स कमिटीज कैन बी डिफरेंट इंपॉर्टेंट सेशन। जब हम सेमिनार को ऑर्गेनाइज करते हैं तो मुख्य सेशन कौन कौन है, इनॉग्रल सेशन, शुरू जहां से होता है, इनॉग्रल सेशन में कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन पर्सनालिटी, मतलब एक तरह से समझिए कि उद्घाटन, मिनिस्टर भी बुला लेते हैं, राज्यपाल वगैरह लोग बुला सकते हैं, इमिनेंट पर्सन, एंड वन ऑफ द ऑर्गेनाइजर प्रेजेंट द थीम, थीम प्रेजेंट, व्हाट इज द पर्पस ऑफ ऑर्गेनाइजिंग, इसका मुख्य थीम क्या है, मतलब हम सेमिनार को यदि ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो व्हाट इज आवर ऑब्जेक्टिव टू ऑर्गेनाइजिंग दिस। पर्सन फ्रॉम ऑर्गेनाइजिंग कमिटी इंपोर्टेंटली और सेलेक्टेड बाय द ऑर्गेनाइजिंग कमिटी, हु इज द पर्सन रिलेटेड टू द कंसर्न फेज, विल प्रेजेंट द थीम पेपर, इस सेमिनार में क्या क्या होने वाला है, क्या क्या इसके मुख्य बिंदु हैं और क्या अपेक्षा है। टेक्निकल सेशन वो सेशन होते हैं जैसे हमने कहा ना कि 100 पेपर 20 ग्रुप बांट दिए, 3 दिन का सेमिनार, अब सबका को इनलिस्ट कर दिया कि इतने लोग इस सेशन में यहां 1 से 3 के बीच में पेपर पढ़ें, या जो भी टाइमिंग जैसा शेड्यूल है उसके अनुसार, तो वो जो पेपर जिसमें हर इंडिविजुअल आदमी एक छोटे से समूह में अपने पेपर पढ़ता है, एंड ऑफ कोर्स दैट इज
गवर्न बाय ए चेयरपर्सन, तो सारे सेशंस को क्या कहते हैं, टेक्निकल सेशन। मतलब टेक्निकल सेशन वह सेशन हुआ जिसमें जितने भी कलेक्टेड सेमिनार के पेपर्स हैं वो सारे लोगों को वो सारे पेपर्स को प्रेजेंट किया जाता है। तो ये डिपेंड्स ऑन द टाइम एंड द नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स कि टेक्निकल सेशन को कितने भागों में बांटा है। फिर है तुम्हारा वैलिडिटी सेशन। अभी हमने कहा ना कि चीफ रिपोर्टियर सेशन के एंड में रिपोर्ट देता है कितने तरह के पेपर हैं, कहां कहां से पार्टिसिपेंट थे, क्या पर्पस था, ये सारा वैलिडिटी। मतलब वैलिडिटी इज दी लास्ट सेशन, समापन सेशन, समापन सत्र। संभव है कि आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट आदमी, आप तो टेक्निकल सेशन ऑर्गेनाइज कर रहे हैं लेकिन कुछ ऐसे रिसोर्स पर्सन हमको मिल गए या ऐसे लोगों को हमने अरेंज किया, मैनेज किया जो उस फील्ड की बड़ी हस्ती, तो उनको पर्पस क्या है कि उनको सब लोग सुने। टेक्निकल सेशन में सब लोग एक दूसरे को नहीं सुन सकते हैं, लेकिन ऐसी ऐसे आप अरेंजमेंट किया जाता है कि उस इंडिविजुअल इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी को, उस फील्ड के जिसको हमने बुलाया है, उसको सब लोग सुने। इसलिए उसके लिए अलग से एक सेशन को ऑर्गेनाइज किया जाता है और उस एड्रेस को या तो गेस्ट लेक्चर कर सकते हैं या फिर की नोट एड्रेस कर सकते हैं। ठीक है, तो इतने तरह के सेशंस ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। अब कुछ नहीं बचा, अब यदि आप लोगों के पास कोई क्वेश्चन है तो उसको आप पूछ लें। किसी के पास कोई प्रश्न? फ्रस्ट्रेशन बढ़ाया था कि ये जो ऑर्गेनाइज होता है सेमिनार उसमें फ्रस्ट्रेशन नहीं दिया कि इफ यू आर फ्रस्ट्रेटेड फ्रॉम द बिहेवियर ऑफ द चेयरपर्सन यू कैन से फॉलो अप। जो तो एकदम अपने डोमिनेंट थे, ज्यादा अपने बोलते थे, हम लोगों को मौका तक नहीं दिए, जितना उन्होंने बोला उसमें तो दो पार्टिसिपेंट को और ज्यादा समय दिया जा सकता। सो इट इज ए काइंड ऑफ फ्रस्ट्रेशन विच यू कैन एक्सप्लेन और एक्सप्रेस ड्यूरिंग द फॉलो अप बाद में जब सेशन। और किसी का कोई प्रश्न? इंक्लूसिव स्कूल सिस्टम ऐसा सिस्टम है जिसमें हर तरह के लोग साथ साथ पढ़े। जैसे अब हमारे यहां एजुकेशन कितने तरह का है, प्राइवेटाइजेशन है, लेकिन जो गवर्नमेंट स्कूल है उसको हम लोग कह सकते हैं कि इट्स एन इंक्लूसिव सिस्टम। दूसरी बात यह कि इंक्लूसिव एजुकेशन का कंसेप्ट शुरू हुआ जब डिजेबल्ड लोगों को अलग से शिक्षा दी जाती, लेकिन आज का जो डिसीजन है एजुकेशन का, एजुकेशनिस्ट का, उसमें यह है कि सब लोगों को साथ साथ शिक्षा दी जानी चाहिए, चाहे वह किसी भी सेक्शन का। और इंक्लूसिव क्लास का मतलब यह हुआ कि उसमें हर बैक सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड के लोग, जो नेबरहुड स्कूल का कंसेप्ट है कि उस नेबरहुड में जितने लोग पढ़ने वाले हैं सब उसी स्कूल में पढ़े। लेकिन हमारे यहां हो क्या रहा है, प्राइवेट स्कूल्स वगैरह में जिनके पास अधिक पैसे हैं, जैसे अभी राइट टू एजुकेशन में 25% रिजर्वेशन इन प्राइवेट स्कूल्स के एडमिशन की बात है, याद है तुमको? यस सर। इसमें भी बहुत तरह की कठिनाई आती है, ये इंक्लूसिव नेचर बनाए रखने के लिए रिजर्वेशन दिया है, क्योंकि वैसे लोग जो व्यय पैसा करके उस स्कूल में नहीं पढ़ सकते हैं उसके लिए सरकार पैसा देगी और वैसे स्कूल में पढ़े, ताकि इंक्लूसिव आउटलुक एजुकेशन का बना। हालांकि उसके अपने अलग निगेटिव पॉइंट्स हैं, उसका अलग रिपरकशन है, उस पर हम बात नहीं करें। इंक्लूसिव सेटअप या इंक्लूसिव एजुकेशन या इंक्लूसिव स्कूल
का मतलब हर सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड का व्यक्ति, चाहे वो मार्जिनलाइज्ड हो, डिप्राइव्ड हो, डिफरेंटली एबल्ड हो, सब साथ साथ एक ही छत के नीचे पड़ते हैं, तो उसको इंक्लूसिव से। और भारत का जो संविधान है वही कहता है कि हमारे एजुकेशन का नेचर वेलफेयर नेचर तो होना ही चाहिए और फिर उसका नेचर इंक्लूसिव भी होना चाहिए। अब व्यवहार में क्या है वो तुम लोग सोचो और देखो, ऑब्जर्व करो, डिसाइड करो। रिपोर्ट तैयार करने के लिए कौन सा पॉइंट को ध्यान रखना चाहिए? क्या रिपोर्ट तैयार करने के लिए किस चीज का? चेयरपर्सन जो रिपोर्ट तैयार करेगा या रिपोर्टियर का? रिपोर्टियर उसमें अपनी तरफ से कुछ नहीं करना। मान लो कि 100 आदमी ने पेपर पढ़ा, बहुत सारे रिटेशंस भी होंगे, कितनी तरह के तथ्य उभर के आए, किन किन लोगों ने किन किन आस्पेक्ट्स को कवर किया, इसका एक रिपोर्टिंग। जैसे रिपोर्टियर चीफ रिपोर्टियर को या सेशन में 10 आदमी है तो उसमें जो रिपोर्टिंग करेगा तो वो 10 पेपर में क्या क्या निकल के आए, और एट द एंड ऑफ द सेशन दैट इज ड्यूरिंग वैलिडिटी सेशन यदि 100 पेपर पढ़े गए हैं तो इस 100 पेपर में से मुख्य बिंदु निकल के क्या है। यदि कोई सेमिनार स्पॉन्सर्ड है तो देखोगे कि कहीं कहीं लिखा रहता है यूजीसी स्पॉन्सर्ड, तो वो यूजीसी को रिपोर्ट भी करना पड़ता है। ये जो सेमिनार ऑर्गेनाइज हुए हैं इसमें इसमें मुख्य बिंदु और मुख्य तत्व उभर के जो आए हैं वो ये है। ठीक है, और प्रश्न सर, जैसे जैसे सर सेमिनार आयोजित करते हैं और सिंपोजियम आयोजित करते हैं, तो सेमिनार में एक चेयरपर्सन को चेयरपर्सन होता है और सिंपोजियम में कितने कितने होते हैं? और इसको सिंपोजियम में बताया ना कि उसमें बांट के छोटे छोटे ग्रुप में उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है और अपने अपने थीम को प्रेजेंट करते हैं। तो संभव है कि जो हम टेक्निकल सेशन करते हैं उसमें जो डिफरेंट थीम के लोग हैं उनको एक सेशन बना दें। सर, वी आर डिस्कसिंग अबाउट सेमिनार इन द लार्जर कॉन्टेक्स्ट, बट एट द स्मॉलर लेवल वी सी दैट मोस्टली ऑर्गेनाइजर्स एज वेल एज पार्टिसिपेंट्स रिमेन अनइंटरेस्टेड अनमोटिवेटेड, सो हाउ टू मेक देम इंटरेस्टेड एंड मोटिवेटेड? ऑल दीज एस्पेक्ट्स हैव ऑलरेडी बीन डिस्कस्ड, सो यू हैव टू इनिशिएट, यू हैव टू आइडेंटिफाई सम पर्संस who can motivate, who can initiate, who can moderate. So the leader and some organizers are important. देखो होता है क्या है सोसाइटी में, क्या होता है, everybody is not change agent. Change agent होना होता है, जैसे कोई भी जो काम होता है उसमें ट्रबल बहुत आता है लेकिन जो उसको ऑर्गेनाइज करते हैं उनको ट्रबल सुपर होना होता है, उनको ऐसे ऐसे लोगों को खोजना पड़ेगा, उनको मोटिवेट करना पड़ेगा। सो इट्स नॉट एन इजी टास्क, बट सो फार एज क्लासरूम सिचुएशन इज कंसर्न इट्स नॉट डिफिकल्ट, यू कैन ऑर्गेनाइज। द टॉपिक मस्ट बी रिलेवेंट, इट मस्ट मोटिवेट द लर्नर टू पार्टिसिपेट टू लर्न। मतलब इसीलिए कहा कि इफ यू आर ऑर्गेनाइजिंग ए सेमिनार द मैसेज बिफोर द ग्रुप इज कि दिस सेमिनार हैज बीन ऑर्गेनाइज फॉर द सेक ऑफ ऑर्गेनाइजिंग सेमिनार, अरे चलो ऐसे ही ऑर्गेनाइज कर रहा है, देन मोटिवेशन ऑफ कोर्स विल नॉट बी देयर, लर्नर्स विल नॉट बी मोटिवेटेड, लेकिन उसको लगेगा कि सर्टेन विल कम आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द सेमिनार, उसमें ज्यादा संभव है कि स्टूडेंट लेवल पे अच्छा आप चाहते हैं तो कुछ रिवार्ड वगैरह, मतलब मोटिवेट करने के जितने भी पॉसिबल मैकेनिज्म है वो सब उसमें लगाते हैं। पॉइंट बेस्ड सिस्टम विल बी हेल्पफुल, नहीं अब सवाल है कि उसका अदर रिपरकशन भी तो देखना होगा, वेदर दिस सिलेबस इज प्रोवाइडिंग सच अपॉर्चुनिटी और नॉट। अब सिलेबस कहता ही नहीं है और आपने कर दिया कि सिलेबस में ये कर, तो दोनों मिला जुला के उसका एक डिसीजन लेना। एंड मोटिवेशन इज नॉट डायरेक्टली रिलेटेड टू मार्क्स होंगे, देर आर अदर वेज टू मोटिवेट, लाइफ में इंपॉर्टेंट है हमारे कम्पिटेटिव एग्जाम में टेट की एक परीक्षा जो होगी उसमें इसमें से क्वेश्चन आ जाएंगे, तो मोटिवेशन होना चाहिए। जैसे तुमको यदि पता चले कि इस जो आज डिस्कशन हो रहा है उससे कोई प्रश्न नहीं पूछेगा, ऑब्वियस है तुम्हारा मोटिवेशन कम हो जाएगा,
और यदि ये पता रहे कि नहीं ये इट्स वेरी इंपॉर्टेंट नॉट ओनली टू द क्लासरूम ट्रांजेक्शन बट फॉर फ्यूचर टू, तो तुम्हारा मोटिवेशन ज्यादा, तो मोटिवेशन को चैनलाइज करने के लिए बहुत सारे काम करने हैं। और किसी का चलो ठीक है।